हेलो एवरीवन, नमस्ते, प्रणाम। बना रही हूँ बथुआ और चने की दाल में मिला के बना लूँगी तो आप लोग को दिखाऊंगी अच्छे से। ये लहसुन अदरक है, जीरा है, ये चने की और अरहर की दाल है। ये टमाटर डालूँगी इसमें, अभी तड़का लगाऊंगी जीरे का, फिर दिखाऊंगी आप लोग के। थोड़ा लाइट का इशू हो रहा है, साफ नहीं दिख